क्या एक बकरी कभी ट्रक चला सकती है? वेल, आज मैं खेलने वाला हूँ क्रेजी गोट मोबाइल गेम। इस बकरी को बहुत जोर से भूख लगी थी। इसने एक खाने से भरे हुए ट्रक को जाते हुए देखा। तभी ये ट्रक चुराने के लिए निकल पड़ा। बकरी ने देखा कि ट्रक एक फैक्ट्री के अंदर चला गया है। तभी ये फैक्ट्री के अंदर चला गया और छत के ऊपर चढ़ गया। लेकिन अंदर जाने के लिए इस पंखे को तोड़ना बहुत ही ज्यादा जरूरी था। इसलिए बकरी ने आइडिया लगाकर एक बकेट को पंखे में दे मारा और अंदर पहुंचकर ट्रक को बाहर निकाल लिया। लेकिन ट्रक के पीछे एक कुत्ता पड़ गया था। बकरी कुत्ते से बचकर ट्रक को अपने घर ले आया और जैसे ही ट्रक को उसने खोला, उसके अंदर एक चमकता हुआ दिल था। जैसे ही बकरी ने दिल को खाया, बकरी के अंदर सुपर नेचुरल पावर्स आ गई। अब तुम लोग फुल वीडियो देखना चाहते हो तो कमेंट करके जरूर बताना, मैं इस गेम का फुल वीडियो जरूर बना दूंगा।